टस्क्यू डीएक्स लिक्विड सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये छींकने, नाक बहने, आंखों में पानी निकलने और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। ये बंद नाक या जकड़न से भी राहत दिलाता है। टस्क्यू डीएक्स लिक्विड सिरप ब्लू क्रॉस कंपनी ने बनाया है। टस्क्यू डीएक्स सिरप में फेनिलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनेरामाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन हाइड्रोब्रोमाइड नामक ड्रग होते हैं, जिसमें फेनिलफेरिन छोटी ब्लड वेसल को संकार करता है, जिससे नाक जाम होने या दम घुटने की स्थिति में आराम मिलता है। फेनिलफेरिन ब्लड वेसल पर रिसेप्टर को उत्तेजित या तैयार करता है और इसकी वजह से ब्लड वेसल का संकुचन होता है। और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट एंटीहिस्टामाइन नामक दवाओं के एक ग्रुप से संबंध रखता है। यह एक एलर्जी के प्रतिक्रिया के दौरान आपके शरीर द्वारा बनने वाले नेचुरल केमिकल हिस्टामाइन को रोकता है। हिस्टामाइन एलर्जी के कई लक्षणों के लिए जिम्मेदार होता है। और डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन हाइड्रोब्रोमाइड दिमाग में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करता है, जो इंसान में खांसी लाता है। डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन एंटीटस्यू नामक दवाओं के एक ग्रुप से संबंध रखता है। ये दिमाग के हिस्से में खांसी पैदा करने वाली गतिविधि को कम करता है। आप अपनी कोई भी दवा अपने डॉक्टर के सलाह के बिना ना लें।